Hey, what's going on everyone? This is Ankur. तो वीडियो नहीं आने का रीज़न है कि ये जो मेरा स्कूटी है इसका रिसेंटली क्रैश हो गया है। तो उसकी वजह से बहुत दिन वीडियो नहीं आ रहा था। ये देखिए, तो ख़रीदा हुआ इसको 1 महीना भी नहीं हुआ और रिसेंटली ये एक्सीडेंट हो गया मेरा। तो अभी इसको हम ठीक करवाएंगे और देखेंगे इसमें कितना प्राइस आता है। तो बने रहे इस वीडियो के साथ, मैं आपको एग्जैक्टली प्राइस बताऊंगा कि इसमें कितना खर्चा आने वाला है। और इसमें लगभग सारा चीज़ चेंज होगा, ये टेल लाइट भी चेंज होगा, तो बहुत सारा सामान चेंज होगा इसमें। तो देखते रहे इस वीडियो को, तो आपको पता चल जाएगा कि एंटॉर्क में रेस्टोरेशन कॉस्ट कितना आता है। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। मेरा एंटॉर्क में काम शुरू हो गया है। इसका अभी फ्रंट पैनल चेंज होगा और ये देखिए इसको अभी खोला जा रहा है। फ्रंट पैनल चेंज होगा, साथ ही साथ जैसे कि आप देख सकते हो ये कितना टूटा हुआ है, तो इसको चेंज करना पड़ा मेरे को। और ये जो 125 का जो दोनों लोग हैं वो भी चेंज होगा, और ऊपर का जो इंडिकेटर हाउसिंग है वो भी चेंज होगा साथ ही साथ। और ये सब सामान है जो कि ख़रीद के लाया गया है। अभी तकरीबन 5000 रुपीज़ का सामान है। और ये इसका पेट्रोल टैंक का कवर भी चेंज होगा। Vehicle is totally ready guys, and I have changed everything which was required to change, and it's cost me around 9200 rupees. And I have installed one more thing. This is the cubby hole, which become very handy whenever I go for shopping. So this is the video of ntorq restoration. I hope you like the video. If you like, then please do subscribe to my channel. I see you in the next video.